जरडा थाना अधीनस्थ पदागिरी पंचायत अंतर्गत नरणपुर ग्रामर आज भोर समय जड़े महिला शव उद्धार कर जरडा पुलिस। मृतक जनक हेले नरणपुर ग्रामर कृष्ण प्रधान स्त्री कुमारी प्रधान। पुलिस सूत्र जमापड़ी आज सकाल समय नरणपुर ग्रामर जन महिला सन्देहजनक मृत्यु होता बेले खबर पाई घटनास्थल में जरडा पुलिस पहुंची तदंत आरंभ कर पहुंचा पर मृतकों भाई खरिणीपड़ा ग्रामर निरंजन प्रधान तांकर नानी तथा नरणपुर ग्रामर कृष्ण प्रधान स्त्री कुमारी प्रधान को तांकर स्वामी कृष्ण प्रधान निर्यातना और हत्या करथिबा अभियोग करा अभियोग पर कहवा अनुसार कुमारी प्रधान गतकाली विलंबित रात्रि निज घरे फांसी देथिबा नै तांकर स्वामी कृष्ण प्रधान आखपाख संपर्क को सूचना देथिले। परवर्ती समय कुमारी भाई खरिणीपड़ा ग्रामर निरंजन प्रधान को कौन सूत्र खबर पाई घटनास्थल पहुंचते भाई निरंजन तुरंत घर को आसी देखला बेलू भौणी कुमारी देह में रक्तस्राव होता देखी नानी कुमारी को हत्या कर जरडा पुलिस पाखे अभियोग करते। अभियोग पर जरडा पुलिस 401/25 एक मामला रुजु करने सहित शव को जबत कर व्यवच्छेद निमंते ब्रह्मपुर बड़ मेडिकल को स्थानांतरित कर अभियोग आधार कर कुमारी प्रधान स्वामी कृष्ण प्रधान को थाना अटक रखी पचराउचरा कर बेले घटनास्थल गोटे लिशुणी और प्लास्टिक चेयर जबत कर जरडा भारप्राप्त थाना अधिकारी मीनाक्षी तलभरा सूचना देते। पात्रपुर विपिन टीवी।